ये जो मेरा माइकी द लैब्राडोर है, ये सोते समय आवाज़ करता है, आवाज़ मतलब खर्राटे लेता है। आपको मैं सुनाता हूँ। अभी तो उतनी तेज़ नहीं ले रहा है, आपको सुनाई आया हो तो और भी तेज़ लेता है। अगर आपके पास लैब्राडोर है तो मेरे को बताना कि सिर्फ़ यही ऐसे करता है या सारे ही लैब्राडोर ऐसे करते हैं? क्योंकि जितनी भी बार एक प्रॉपर तरीके से लेट के, फैल के सोता है ऐसे, तो ये खर्राटे लेना शुरू कर देता है, आवाज़ करना शुरू कर देता है। ये कोई दिक्कत तो नहीं है? अगर आपका भी लैब्राडोर करता है तो मेरे को बताना, नहीं तो उसके बाद मैं किसी डॉक्टर से पूछूँगा।